क्या आप जानते हैं ये क्या है? हाँ जी, ये है रेन लिलीज के बल्ब। ये बारिश के मौसम का सबसे सुंदर फूल देने वाला पौधा है और आजकल कई कलर ऑप्शंस में आता है। चलिए देखते हैं इसे बल्ब से कैसे उगाना है। इसके लिए हमें लेना है 2 कप मिट्टी, 1 कप कोकोपीट, 1 कप खाद, हाफ स्पून एप्सम सॉल्ट, 2 स्पून रॉक फॉस्फेट, 2 स्पून पोटाश, थोड़ा फंगिसाइड और 1 कप राइस हस्क। फास्फोरस एंड पोटाश इनके लिए बहुत जरूरी है ताकि ये कम समय में ढेर सारी कलियां प्रोड्यूस कर सके। इनके ऊंचे वाले हिस्से को ऊपर की तरफ रख के इन्हें 1 से 1.5 इंच की दूरी पर गड़ा देना है और इन्हें मिट्टी से ½ इंच ऊपर तक ढक देना है। बस पानी देना है और इन्हें ऐसी जगह प्लेस करना है जहाँ 4 से 6 घंटे की धूप और बारिश का पानी मिले। आपको जल्दी ही ब्लूम्स देखने के लिए मिलेंगे। ऑल द बेस्ट।